अगर आप खांसी से परेशान हैं और इसका देसी इलाज चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह हैं, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसा देसी तरीका बताने वाला हूं जिसको अपनाकर आप अपनी खांसी को आसानी से खत्म कर देंगे। और दोस्तों, इस तरीके की सबसे अच्छी बात यह है कि ये तरीका पूरी तरह से सुरक्षित है। अगर आपको या आपके परिवार में किसी को खांसी आ रही हो तो आपको करना सिर्फ इतना है कि एक गिलास गर्म दूध में 1 चुटकी हल्दी डाल करके पी लीजिए। कोशिश करिए कि आप गर्म या गुनगुना दूध ही पिए, ठंडा करके नहीं। ऐसा करने पर आपको तुरंत ही खांसी से आराम मिल जाएगा और अगर आप इसको 2-3 दिन पी लेते हैं तो आपकी खांसी पूरी तरह से खत्म भी हो जाएगी। इस तरीके की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको नुकसान होने का डर 0 होता है और अगर आप अंग्रेजी दवाइयां खा रहे हैं तो भी आप इस तरीके को इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको सिर्फ फायदा ही मिलेगा, नुकसान जरा सा भी नहीं होगा। ये तरीका हमेशा काम इसलिए करता है क्योंकि दूध में बहुत सारा प्रोटीन और शरीर को पोषण देने वाले तत्व होते हैं जो कि आपको ताकत देते हैं और शरीर मजबूत होता है। साथ ही हल्दी में भी बहुत सारे औषधि गुण होते हैं जो कि आपको बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं। तो अगर आपको या आपके परिवार में किसी को खांसी है तो 1 चुटकी हल्दी वाला दूध पी लीजिए और आपको तुरंत आराम मिलेगा और 3 दिन तक पीने से आपकी खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो कैसी लगी ये जानकारी आप मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। साथ ही इस वीडियो को शेयर करिए अपने सारे दोस्तों के साथ ताकि वो भी इस तरीके का इस्तेमाल कर सके और फायदा ले सकें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना करें। तो उम्मीद करता हूँ अब आपको खांसी होगी तो आपके पास एक देसी तरीका है जिसका आप इस्तेमाल करेंगे। और अभी के लिए सिर्फ इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ। तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।